बिन कर्मा के छपाइए नहीं किया कर कहया जाए आप पछाणे शब्द मरह मन है तज विकार गुर शरणाई भज पए बक्से बक्षण हार बिन नावे सुख ना पाइए ना दुख विचह जाए एह जग माया मोह व्याप्या दूजे भरम भुलाए दोहागणी पीर की सार न जानी किया कर कर है सिंगार अन दिन सदा जल दिया फिर है सेजे रवे न भतार सुहागणी महल पाया विच आप गवाए गुर सब दी सिंगारिया अपने सहलाया मिलाए मरना मन विसारिया माया मोह गुवार मन मुख मर मर जम्मह भी मर है जम दर हो खुआर आप मिलायन से मिले गुर शब्द विचार नानक नाम समाणे मुख उजले तित सच्चे दरबार। दूसरे पदार्थों के स्वादों में फंसकर मनुष्य भटकता ही रहता है और नाम के बिना बड़ा दुख प्राप्त करता है। उसे सच्चे गुरु जैसा महापुरुष नहीं मिलता जो सत्य की सूझ प्रदान करता है। हे मेरे बावले मन हरी रस को चख कर उसका स्वाद प्राप्त कर दूसरे रसों से जुड़ कर तुम भटकते फिरते हो और अपना अनमोल जन्म व्यर्थ ही गवा रहे हो। रहाउ इस युग में गुरमुख पवित्र पावन है जो सत्य नाम में लगन लगाकर रखते हैं तकदीर के बिना कुछ भी प्राप्त नहीं होता। और इस बारे हम क्या कह अथवा कर सकते हैं जो अपने मन से विकारों को निकाल देता है और गुरु के शब्द द्वारा मर जाता है वह अपने आप को पहचान लेता है। जो गुरु की शरणागत भाग कर चले जाते हैं उनको क्षमावान परमात्मा जी क्षमा कर देता है। नाम के बिना सुख प्राप्त नहीं होता और ना ही भीतर से दुख दूर होता है। यह दुनिया माया के मोह में लिप्त है और द्वैतवाद एवं ब्रह्म में कुमार्ग गामी हो गई है। दुहागिन जीव स्त्रियां अपने पति प्रभु की कद्र को नहीं जानती वह श्रृंगार करके क्या करेंगी। वह रात दिन सदा तृष्णाओं में जलती रहती हैं और अपने पति प्रभु के साथ सेज पर रमण नहीं करती। सुहागिन जीव स्त्रियां अपने अहतत्व को भीतर से दूर करके अपने प्रभु के महल को प्राप्त कर लेती हैं। गुरु के शब्द से उन्होंने श्रृंगार किया हुआ है और उनका प्राणनाथ उन्हें अपने साथ मिला लेता है। माया मोह के अंधकार में मनुष्य ने अपने मन में से मृत्यु को भुला दिया है। स्वेच्छाचारी मनुष्य बार बार मरते और यम के द्वार पर दुखी होते हैं। जिन्हें भगवान आप मिलाता है वह गुरु शब्द का चिंतन करके उससे मिल जाते हैं। हे नानक जो प्रभु नाम में समाये हुए हैं उस सच्चे दरबार में उनके मुख उज्जवल हो जाते हैं। आसा महला पांच अष्टपदियां घर दूसरा एक ओंकार सतगुर प्रसाद पंच मनाए पंच रुसाए पंच बसाए पंच गवाए इन विद नगर बुठा मेरे भाई दुर्त गाया गुर ज्ञान दृढ़ाए। रहाउ सच धर्म की कर दीनी बार फर है हुक्म गुर ज्ञान विचार नाम खेती विजह भाई मीत सौदा कर गुर से वह नित संत सहज सुख के सब हाट सह विपारी एके थाट जे जिया डन को ले न जगात सतगुर कर दीनी धुर की छाप ले लाहा गुरमुख घर आवह सतगुर सह सिख बन जारे पूंजी नाम लेखा सच संवारे जो बसे इत घर जिस गुर पूरा सेव अविचल नगरी नानक देव सत्य दया धर्म संतोष एवं ज्ञान
पांचों गुणों को जब मैंने अपना मित्र बनाया तो काम आदिक पांचों विकार काम क्रोध लोभ मोह अहंकार नाराज होकर मेरी अंतर आत्मा से निकल कर भाग गए। इस तरह पांचों गुण भीतर बसने लगे और पांच विकार दूर हो गए। हे मेरे भाई, इस विधि से मेरा शरीर रूपी नगर बस गया, पाप विकार दूर हो गए और गुरु ने मेरे भीतर ज्ञान दृढ़ कर दिया। रहाउ, इस शरीर रूपी नगर के चारों ओर रक्षा हेतु सत्य धर्म की बाड़ लगा दी। गुरु प्रदत्त ज्ञान एवं मनन के मजबूत द्वार लगा दिए गए। हे मेरे भाई, हे मित्र, प्रभु नाम की फसल बीज नित्य गुरु की सेवा का सौदा करो। शांति एवं सहज सुख की सभी दुकानें भरी हुई हैं। गुरु शाह एवं शिष्य व्यापारी एक ही स्थान पर बसते हैं। सतगुरु ने प्रभु की मोहर लगा दी है, इसलिए कोई यम जजिया दंड एवं महसूल चुंगी नहीं लगते। भाई, तुम भी नाम सुमरण का सौदा लादकर व्यापार किया करो। इस तरह तुम गुरु की शिक्षा पर चलकर लाभ प्राप्त करके अपने घर आ जाओगे। सतगुरु नाम धन का शाह है और उसके शिष्य व्यापारी हैं। पूंजी प्रभु का ही नाम है और परमात्मा की आराधना लेखा जोखा है। हे नानक, जो मनुष्य पूर्ण गुरु की सेवा करता है वही इस घर में रहता है और प्रभु की नगरी अविचल अटल है। आशा भरी महला पांच घर तीसरा एक ओंकार सतगुर प्रसाद मेरे मन हर स्यू लागी प्रीत साध संग हर हर जपत निर्मल साची रीत। रहाऊ दर्शन की प्यास घणी चितवर अनेक प्रकार करह अनुग्रह पार ब्रह्म हर कृपा धार मुरार। मन परदेसी आया मिलियो साध के संग जिस बखर कौ चाहता सो पायो नामह रंग। जेते माया रंग रस बिनस जह खिन मह भगत रते तेरे नाम सियूं सुख भुचह सब ठाई। सब जग चलतौ पेखिए निश्चल हर को नाऊ कर मित्राई साध सियूं निश्चल पावह ठाऊं। मित साजन सुत बंधपा को होत ना साथ एक निवाहु राम नाम दीना का प्रभनाथ। चरण कमल बोहित भय लग सागर तरियो तेह भेंटियो पूरा सतगुर साचा प्रभ सियू नेह। साध तेरे की जाचना विसर न सांस गिरास जो तुद भावे सो भला तेरे भाणे कारज रास। सुख सागर प्रीतम मिले उपजे महा आनंद कह नानक सब दुख मिटे प्रभ भेंटे परमानंद। मेरे मन का प्रेम हरि के साथ लग गया है सत्संगति में हरि प्रभु का नाम जपने से मेरी जीवन मर्यादा सच्ची एवं निर्मल बन गई है। रहाऊ हे भगवान जी, मुझे तेरे दर्शनों की तीव्र लालसा लगी हुई है और मैं अनेक प्रकार से तुझे याद करता रहता हूँ। हे पार ब्रह्म, हे मुरारी, मुझ पर अनुग्रह करो। हे हरि, मुझ पर कृपा करो। यह परदेसी मन अनेक योनियों में भटकता हुआ इस दुनिया में आया है और आकर सत्संगति के साथ मिल गया है। जिस पदार्थ की मुझ में आकांक्षा थी वह प्रभु नाम के रंग में रंग कर प्राप्त हो गया है। जितने भी माया के रंग एवं रस हैं वे एक क्षण में ही नष्ट हो जाते हैं। हे प्रभु, तेरे भक्त तेरे नाम से अनुरक्त हैं और समस्त स्थानों पर वे सुख भोगते हैं। समूचा जगत नश्वर दिखाई देता है लेकिन हरि का नाम ही निश्चल है। हे भाई, तू साधुओं के साथ
मित्रता मैत्री कर, चूंकि तुझे निश्चल स्थान प्राप्त हो जाए। मित्र साजन पुत्र एवं रिश्तेदार कोई भी तेरा साथी नहीं बना रहेगा। सदैव साथ निभाने वाला राम का नाम ही है, वह प्रभु दीनों का नाथ है। प्रभु के चरण कमल जहाज हैं, उनके साथ जुड़कर ही मैं संसार सागर से पार हो गया हूँ। मुझे पूर्ण सतगुरु मिल गया है और अब मेरा प्रभु से सच्चा प्रेम हो गया है।